हमसफ़र एक्सप्रेस जो दिल्ली से आके कानपुर सेंट्रल पर रुकती है, उसकी छत पर एक व्यक्ति लेटा हुआ है। इस सूचना पर आरपीएफ जीआरपी तत्काल मौके पर पहुंची और ओएचई लाइन को बंद करवाकर उसे नीचे उतरवाया गया। जिस व्यक्ति को गिरफ्तार किया गया उसका नाम दिलीप कुमार, उम्र 30 वर्ष, फतेहपुर बिंदकी का रहने वाला है।